हाँ जी दोस्तों, बारिश का मौसम जा चुका है और इसके बाद में हल्की हल्की गले के अंदर खराश रहती है, पीछे की तरफ कांटे चुभते हैं। काफी सारी दवाइयां खा चुके, सब कुछ कर चुके, पर फर्क नहीं है। इसका सिंपल सा समाधान है, शाम को 4 छुहारे लीजिए, उनको दूध में उबाल के और दूध पी जाइए और छुहारे को खा लीजिए और सो जाइए। और सुबह उठ के 6 काली मिर्च, 2 अजवाइन को कूट कर और गर्म करके छान के पानी को आप पी लीजिए। इससे आपको काफी हेल्प मिलेगी और 3-4 दिन के अंदर ये समस्या आपकी जड़ से खत्म हो जाएगी। बस ध्यान रखिएगा, छुहारे 4 से ज्यादा नहीं लें, नहीं तो आपको ये गर्मी कर सकते हैं और आपको और ज्यादा दिक्कत हो सकती है। थैंक यू।